बकरी से हेल्दी मोटा बच्चा कैसे ले। दोस्तों, जब बकरी हीट पे आती है उसी समय आपको एक अच्छे क्वालिटी के ब्रीडर का चयन करना है। अगर आप अच्छे क्वालिटी हेल्दी और बड़े साइज के ब्रीडर का चुनाव करते हैं तो आपके बकरी का बच्चा हेल्दी और मोटा तगड़ा अच्छा लंबा आएगा। चूँकि बकरी पालन में ब्रीडर का बहुत बड़ा महत्व है, ब्रीडर का बहुत ही बड़ा भूमिका है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल पर नए चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।